ये अभी वाई स्टेप है जिसमें हम कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट में इसको यूज़ करते हैं। वन ऑफ द बेस्ट मेथड है। जो वर्टिब्रा के बीच में स्पेस कम हो रखा है उस स्पेस को हम बढ़ाएंगे, ब्लड फ्लो बढ़ाएंगे और डिस्बल्ज हर्निएशन का केस है वो भी रिजॉल्व हो जाता है, लिस्थेसिस का केस है वो भी रिजॉल्व हो जाता है। टॉवेल से भी लोग यूज़ करते हैं बट दिस इज़ द बेस्ट मेथड जिसमें हम वाई स्टेप यूज़ कर रहे हैं। इस तरीके से हम लॉक लगाए और ऊपर से इसको लॉक लगा देते हैं इस तरीके से, ठीक है। और बाद में हमें स्ट्रेट पुल करना रहता है। हमेशा पेशेंट को बोलना है कि रिलैक्स रहेंगे, टेक ए डीप ब्रीथ, ब्लो फ्रॉम माउथ, छोड़ेंगे, बस फिर से लंबी सांस छोड़िए और स्ट्रेट पुल हमने किया।